भाई ये है इसका बॉक्स, ये है इसके फ्यूचर 40 सिग्नेचर साउंड, कैरी स्ट्रैप आता है इसके साथ, स्पीकर फोन हैंड्स फ्री माइक भी है, रेगुलेट डिज़ाइन, 4000 mAh बैटरी, पैसिफिक रेडिएटर, IPS6 रेटिंग, वाटर एंड शॉक रेजिस्टेंट। एंड अगर फ्यूचर में एक और स्पीकर लोगे तो कनेक्ट कर सकते हो इसके साथ। इसके साथ ऑक्स केबल आती है और USB Type-C केबल और एक स्ट्रैप आता है। यह है बॉक्स का। और स्पीकर देखते हैं। इससे आवाज़ तेज़ होती है और इससे कम होती है, और गाना बदलना हो तो इसको देर तक होल्ड रखो और गाना बदल जाएगा देर तक, और इससे इन दोनों से बदल जाएगा देर तक दबाने से। अगर पेन ड्राइव लगाओगे तब। यह बैटरी बताती है भाई कितनी लो है कितनी ज़्यादा। इससे तो पता ही क्या होता है, बंद चालू भाई स्पीकर। Till I get up, time is barely on our side. I don't want भाई सिनेमैटिक बनाते अच्छे से नहीं आता तो भाई कंप्लीट नहीं करना। भाई देखो साउंड टेस्ट करते हैं इसका। ये है भाई इसका साउंड टेस्ट। till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो भाई ये है इसका साउंड टेस्ट। तो माइक क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी। इसमें आपको दो मोड भी मिलते हैं, एक इंडोर मोड एक आउटडोर मोड। पर आप दो बार इसको दबाओगे जल्दी आउटडोर मोड में हो जाएगा, और अगर आप इसको दो बार फिर दबाते हो तो इंडोर मोड में हो जाएगा। इंडोर मोड। ये है इसकी पोर्ट। ऑक्स केबल, Type-C पोर्ट, USB लगा सकते हैं आप इसमें। स्पीकर बहुत अच्छा है, लेना हो ले लेना। और आप सेल में लोगे तो सही रहेगा। और बजट है तो ले लो भाई, 7000 में भी ले लो, मस्त स्पीकर है। इतने अच्छे प्राइस में और कोई कंपनी का स्पीकर लॉन्च नहीं हुआ है। JBL के भी बहुत महंगे आते हैं 17000 15000 में, इसलिए ये बेस्ट है मेरे हिसाब से। तो भाई बहुत मस्त स्पीकर है, ले लो। ये आपको 7000 में मिलेगा, लेना तो ले लेना। सेल में 4500 का मिल जाएगा भाई, सेल में उठाओगे तो और अच्छा है। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है भाई, सेल में ले लो तो ज़रूर ले लेना, पैसा वसूल स्पीकर है। बजट हो तो 7000 में भी ले सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। ओके बाय।